Hello everyone, welcome to Aspiregovtjob. Today in this video, we will discuss the Indian Polity MCQ series part 12. Hum part 12 discuss karenge Indian Polity MCQ series ka. And in this video, we will discuss the questions from 276 to 300. Aur part 11 tak maine upload kar diye. You can check that in playlist. General Science Biology ki MCQ series chal rahi 2000 MCQ. You can check that in playlist as well. Chemistry 1000 MCQ. You can check that in playlist as well. So let's begin this video, the part 12 of Indian Polity MCQ series. So we'll start from question number 276. Who decides disputes regarding disqualification of member of parliament? Disqualification related to parliament, kaun decide karta hai? Disqualification in matter, agar wo defection related disqualification, jaise anti-defection law hai, to us related, then it is decided by the speaker in case of Lok Sabha and the chairman of the house in case of Rajya Sabha. But if it is related to corrupt practices or something, then it is decided by the president in consultation with the election commission. So our answer is the president in consultation with the election commission, option number 4. 277. In presidential government, the president is, in presidential government, presidential government is a system of government in which president is constitutionally independent of the legislature. President independent hota legislature ka. So constitution independent of legislature, option number 1. 278. Article 123 of Indian constitution provides for, article 123, it provides the ordinance making power of the president, ordinance making power of the president, option number 1. 279. Who act as a channel of communication between the president and council of minister? The prime minister is the chief channel of communication between the president and the council of minister. So answer kya jayega, option number 4, prime minister. Question number 280. Disqualification of member of parliament is mentioned under which article? Disqualification is mentioned under the article 102. 102 isme mention hai disqualification of the member of parliament. Or ye if in case of vacancy of seat in the parliament, or 106 mein mention hai, jaise 106 hai article, isme salaries and allowance of members of parliament, salaries and allowance. Or article 98 mein mention hai secretariat of parliament, secretariat. So our answer kya aayega, 102. 281. President assent to bill passed by the parliament is related to which article? It is, the assent of president is mentioned under article 111. 111. 282. How many items are there in union list? Union list mein total kitne items hain? 97. Total there are 97 items in union list. 283. The most important feature of cabinet system of government is, cabinet feature government ka sabse most important feature kya hai? The key feature of the cabinet is the concept jo hai hamara, collectively responsible, collective responsibility jo, which means the prime minister and the council of ministers are collectively responsible to the Lok Sabha. Collective responsibility, option number 2, that is the key feature of cabinet system of government. 284. The legislature in democratic country can influence public opinion, they can influence public opinion by focusing attention on public issue, focusing attention on public issue. 285. The president of India can be removed from his office by the, how the president of India can be removed from his office? He can be, according to, main thoda detail mein bata leta hu, agar hum article 61 ki baat kare, of 61 of Indian constitution, the president can be removed from his office by the process of impeachment for only violation of constitution. Aur ye jo charged hai, the impeachment charge can be initiated by either house of the parliament, matlab that can be initiated even in Lok Sabha and Rajya Sabha as well.
और ये जो चार्ज जो प्रेसिडेंट के अगेंस्ट लगाना है, इसमें 1/4 मेंबर शुड बी साइंड. अगर इफ इट अगर किसी भी हाउस में हो रहा है तो एज पर टोटल नंबर ऑफ पर्सन 1/4 ऑफ मेंबर शुड बी रेडी टू साइन दैट चार्ज एंड 14 डेज नोटिस शुड बी गिवन टू द प्रेसिडेंट. सो 2585 का ऑप्शन नंबर 2 कैन बी रिमूव फ्रॉम हिज ऑफिस बाय द पार्लियामेंट. 286 वो एडमिनिस्टर्स द ओथ ऑफ ऑफिस टू द प्रेसिडेंट. द चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इज वन वो गिव्स ओथ टू द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. ठीक है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया. और ये एक बात और बात हो, इट इज़ द प्रेसिडेंट दैट एडमिनिस्टर, मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को भी ओथ प्रेसिडेंट देता और प्रेसिडेंट को ओथ कौन देता है, दिलवाता है, दैट इज चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वाइस वर्सा दोनों में. 287 द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया इज द प्राइम मिनिस्टर अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 75 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. द प्राइम मिनिस्टर इज अपॉइंटेड बाई द प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया, इज अपॉइंटेड बाई द प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया. ऑप्शन नंबर 3. 288 वो अमॉन्ग द फॉलोइंग वॉज द फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर इन इंडिपेंडेंट इंडिया. 288 द फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया वॉज आर के चेट्टी. वो ऑल्सो प्रेजेंटेड द फर्स्ट बजट एज वेल. आर के चेट्टी ऑप्शन नंबर 1 फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर. 289 वो अमॉन्ग द फॉलोइंग वॉज द फर्स्ट वुमेन स्पीकर ऑफ द लोकसभा. वो वॉज मीरा कुमार वॉज द फर्स्ट वुमेन स्पीकर ऑफ लोकसभा एंड शी सर्व फ्रॉम 2009 टू 2014. मीरा कुमार ऑप्शन नंबर 3. 290 इन वूज कंसल्टेशन डज द प्रेजिडेंट कन्वेन एंड प्रोरोग ऑल द सेशन ऑफ पार्लियामेंट. 290 द प्रेजिडेंट कोई भी सेशन कन्वेन और प्रोरोग करता है ऑल द सेशन ऑफ पार्लियामेंट इन कंसल्टेशन विद द प्राइम मिनिस्टर. इन कंसल्टेशन विद द प्राइम मिनिस्टर ऑप्शन नंबर 2. 291 द मेंबर ऑफ राज्यसभा आर इलेक्टेड बाई द मेंबर ऑफ राज्यसभा मस्ट बी इलेक्टेड बाई द लेजिस्लेटिव असेंबली ऑफ स्टेट एंड यूनियन टेरिटरी. ठीक है, और राज्यसभा मेंबर का टाइम पीरियड क्या होता है, सिक्स ईयर्स. सो इलेक्टेड मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली द मेंबर ऑफ राज्यसभा आर इलेक्टेड बाई द इलेक्टेड मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबलीज. 292 वो अपॉइंट्स एंड डिसमिसेस द गैजेट ऑफिशियल ऑफ द यूनियन गवर्नमेंट. अगर हम आर्टिकल वाइज अगर एज पर आर्टिकल 310 एंड 311 द गैजेट ऑफिशियल ऑफ द यूनियन गवर्नमेंट आर अपॉइंटेड एंड डिसमिस्ड इन द नेम ऑफ द प्रेसिडेंट. सो ऑप्शन नंबर 1 द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. 293 इन द पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट द एग्जीक्यूटिव इज रिस्पॉन्सिबल टू द लेजिस्लेचर. ये याद रखना, काफ़ी बार एग्जाम में आया, एग्जीक्यूटिव इज रिस्पॉन्सिबल टू द लेजिस्लेचर. 294 द प्रेजिडेंट कैन डिसमिस अ मेंबर ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर द ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द प्राइम मिनिस्टर. ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द प्राइम मिनिस्टर प्रेजिडेंट कैन डिसमिस अ मेंबर ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर. 295 विच पार्लियामेंट्री कमेटी इन इंडिया इज नॉर्मली चेयर्ड बाई द प्रोमिनेंट मेंबर ऑफ द ऑपोजिशन. दैट इज अ पब्लिक अकाउंट कमेटी. पब्लिक अकाउंट कमेटी इज चेयर्ड बाई द ऑपोजिशन प्रोमिनेंट मेंबर ऑफ द ऑपोजिशन. सो दैट इज पब्लिक अकाउंट कमेटी ऑप्शन नंबर 4. और पब्लिक सिंस 1967 द चेयरमैन ऑफ द कमेटी इज सिलेक्टेड फ्रॉम द ऑपोजिशन. और इससे पहले इट वॉज हेडेड बाई ए मेंबर ऑफ द रूलिंग पार्टी. 296 वट इज द मिनिमम एज रिक्वायर्ड टू बिकम ए प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. तो अगर हम इसके ना ऑप्शन दो ऑप्शन आ जाते हैं, सी और डी दोनों सही हैं. अगर टू बी एलिजिबल फॉर पोजिशन ऑफ फॉर द प्राइम मिनिस्टर ए पर्सन शुड बी ए मेंबर ऑफ ईदर हाउस ऑफ द लोकसभा या राज्यसभा, या उसको मेंबर होना पड़ता है. He should be a member of the house, any house of the parliament, either a Lok Sabha or Raj Sabha.
अगर वो लोकसभा का मेंबर बनता है तो ही शुड बी मिनिमम ऑफ 25 ईयर, देन ही कैन, तब भी वो प्राइम मिनिस्टर बन सकता है. और इफ़ ही इज़ ए मेंबर ऑफ राज्यसभा देन इट्स 30 ईयर, सो देन ही कैन, तब भी वो मतलब प्राइम मिनिस्टर बन सकता है. सो हमारे दो ऑप्शन आ जाएंगे, 25 एंड 30. 297, इन विच वे द प्रेजिडेंट कैन असाइन एनी ऑफ द फंक्शन ऑफ द यूनियन गवर्नमेंट टू द स्टेट गवर्नमेंट इन कंसल्टेशन विद द गवर्नमेंट ऑफ स्टेट, इन कंसल्टेशन विद द गवर्नमेंट ऑफ स्टेट. ऑप्शन नंबर 3, इफ़ ए नेम ऑफ ए ट्राइब हैज़ टू बी एक्सक्लूडेड फ्रॉम द लिस्ट ऑफ शेड्यूल्ड ट्राइब, हु हैज़ द पावर फॉर सच एक्सक्लूजन, इट इज़ द ओनली पार्लियामेंट दैट हैज़ द पावर फॉर सच एक्सक्लूजन. 299, लोकसभा सेक्रेटरीट कम्स अंडर द डायरेक्ट कंट्रोल ऑफ, लोकसभा सेक्रेटरीट इज एन इंडिपेंडेंट बॉडी एंड इट कम्स अंडर द डायरेक्ट गाइडेंस एंड फंक्शन ऑफ द स्पीकर ऑफ लोकसभा, स्पीकर ऑफ लोकसभा. ऑप्शन नंबर 300, नेम द टू परमानेंट हाउसेस इन द पार्लियामेंट्री सेटअप ऑफ इंडिया. अगर हम परमानेंट हाउस की बात करें, एक तो अगर पार्लियामेंट में बात करें तो दैट इज लोकसभा और राज्य विधानसभा जो है, और लोकसभा पार्लियामेंट में और स्टेट लेजिस्लेचर में विधानसभा, दे आर नॉन परमानेंट हाउस. और अगर हम परमानेंट हाउस की बात करें देन इट इज़ राज्यसभा इन केस ऑफ पार्लियामेंट, एंड इन केस ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर दैट इज विधानसभा. सो लोकसभा नॉन परमानेंट हाउस पूछा, लोकसभा एंड विधानसभा आर नॉन परमानेंट हाउस. सो दीज वेयर द 25 क्वेश्चंस ऑफ पार्ट 12. आई गेस दिस विल हेल्प यू आउट इन योर अपकमिंग एग्जाम, और आई विल अपलोड मोर एंड मोर वीडियो एज फास्ट एज आई कैन. और जनरल साइंस 2000 MCQ सीरीज बायोलॉजी के मैंने क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, यू कैन चेक दैट इन प्लेलिस्ट एज वेल. केमिस्ट्री 1000 MCQ, यू कैन चेक दैट इन प्लेलिस्ट. एंड गाइज, प्लीज़ कीप योर सपोर्ट एंड शेयर दिस वीडियो मोर एंड मोर विथ योर फ्रेंड्स.